हेलो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी on7 प्रो का, जो हमने अमेजन से खरीदा है, जिसका प्राइस है 9,990 रुपये। तो आप वीडियो देख लीजिए और वीडियो की एंड पर on7 प्रो का रिव्यू मिल जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट आफ्टर द इंट्रो। सो दोस्तों, ये अनबॉक्सिंग हो गया और इस फोन में है 5.5 इंच का 720p डिस्प्ले। इस फोन में 13 मेगापिक्सल का रियल कैमरा है और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। 2GB रैम, 16GB इंटरनल मेमोरी। इसका बैटरी कैपेसिटी है 3000। ये फोन 4G वोल्टी को सपोर्ट करता है। इसका एंड्रॉइड वर्जन है 6.0 मार्शमैलो और 1.2 गीगाहर्ट्ज का क्वाड कार्ड प्रोसेसर है। सो दोस्तों, इस तरह की और भी वीडियो देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।